इस दुनिया में अपना केवल समय ही होता है, बाकी सब वक्त के साथ बदल जाता है। जब समय अच्छा होता है तो हर कोई अपना बन जाता है। मुस्कुराते चेहरे बहुत मिलते हैं, पर मुश्किल में साथ देने वाले कम होते हैं। जैसे ही हालात बदलते हैं वैसे ही लोगों के रंग भी बदल जाते हैं। तभी समझ आता है कि असली रिश्ता समय से नहीं, नियत से बनता है।